देखिए मशीन के रेस कितना हैवी से चल रहा है। कंप्रेसर मशीन है आपके पेंट करने वाला, बहुत अच्छा से चल रहा है। और इसका कंप्रेसर भी बहुत तेज़ है, हवा भी बहुत अच्छा बनाता है वो मशीन। बहुत अच्छा से, बहुत सुंदर से हवा भी बनाता है। इसका प्रेशर भी बहुत अच्छा देता है मशीन। वीडियो के माध्यम से आप पूरा देखते रहिए, हमारे वीडियो के माध्यम से आपके हम दिखाते रहेंगे। अगले वीडियो में हम दिखाते रहेंगे अच्छे अच्छे चीज़। और वो देखिए सबसे ज़्यादा तो इसका मोटर सबसे हाई है। देखिए मोटर भी बहुत हाई है, बहुत हैवी मोटर लगा हुआ है और चलता भी बहुत अच्छा से मशीन। ये मशीन चलाने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसका कंप्रेसर भी बहुत अच्छा बनता है, हवा भी बहुत बढ़िया से बनाता है वो मशीन। और उसका बाद में वो चलता भी है। और देखिए आवाज़ भी थोड़ा धीमी है, ज़्यादा आवाज़ भी नहीं है मशीन में। मशीन चलता भी है। इसका प्रेशर भी कितना अच्छा से देता है वो भी दिखाऊंगा अभी। एक कलर अभी बनाया हूँ, देखिए आपके ऑफ वाइट है, आपके डार्क में ऑफ वाइट कलर है, बहुत अच्छा है। ये अभी बनाया हूँ और उसके बाद में बना के उसके बाद में वो खिड़की जो सामने दिखाई दे रहा है वो आपके मारा हूँ, देख लीजिए बहुत अच्छा से दिखाई देता है। देखिए प्रेशर भी मशीन बहुत बढ़िया से दे रहा है, प्रेशर बहुत अच्छा से प्रेशर दे रहा है मशीन।